हेलो गाइस, स्वागत है इस छोटे से मिनी ब्लॉग में। आज आने वाले थे इंजीनियर जो इस तालाब को चेकिंग करने के लिए, पर यहाँ तो कोई 3 लोग थे जो इस गांव के ही थे। कुछ देर होने के बाद फाइनली आ जाते हैं और मैं उन लोग का सामान ऊपर लेके आ जाता हूँ। तो देखिए, उधर से वो लोग मशीन लगाए हुए वहाँ पे, और हम इधर से मीटर लेके खड़ा है जो